और भाई नहीं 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 येलोफिन है भैया रुको भैया ये देखो ओ छोटा छोटा जो भी है बस जो भी है सही है। यहाँ पत्थर तो नहीं है, पत्थर में वो ये लगेगा नहीं बहुत गहरा है। नहीं भाई इधर उतना गहरा नहीं है भैया थोड़ा वो मारो ना फेंकते रहो मत कर भैया थोड़ा बताना है भैया आज फर्स्ट टाइम है भैया रुक जाओ भैया अभी जुगनू भाई अब जाओ फेंको भैया दुनिया फेंको खड़ा होकर फेंको भैया रुक भैया थोड़ा भैया उतरा नहीं आराम से खोल के वो क्या है भाई छोटा बोनीटो है टूना इधर ही यही है इसमें गड़बड़ में चलो आया चलो आराम से क्या डर गया साहिल भाई उठो भाई ओ कौन जुगनू भाई क्या दबा दे यही लाइन में तो घूमेगा ना एकदम मछली खा ले तो भाई इधर हम आता था ना कोस्ट गार्ड में तो देख भैया खाली मारने भी नहीं देगा भाग जाओ बोले एक कभी फिर आते राउंड मारते रहेगा है जुगनू वेट है नहीं ना पता नहीं चलो उठो रे भाई मच्छी मारते रहे क्या मर गया क्या भैया आराम से करता भैया लेना नीचे खड़ा होके मारो उठो रे भाई भैया रुक जाओ फोन आते क्या कर यार मच्छी की पानी कब को ले मच्छी को फोन ले वहां से लो रे वीडियो मच्छी आता है उठ के लो फोन देखिए क्या करेंगे कहाँ है मछली डीजल की रानी है किधर है कुछ दिखा क्या पता नहीं कचड़ा तो हाँ दिखा टूना बोलता टूना ही रखा साथ बोट को नीचे गिर एक बार करो मैं भिड़ाना मत बिल्कुल गया डॉक्टर और भाई नहीं येलोफिन है आराम से भैया रुको भैया ये देखो उठा रहे इसको ये दे दो निकालो जल्दी ओ ढक्कन जाते हुए ढक्कन छोड़ो देखियो आ रे
वो बोट देखे भागे चाचा आने नहीं मांगते कोई मच्छी बोट आएगी देखे भागेगा दुम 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 तो पहले कांटा ले कैसे हाथ में लीटर पकड़ो भैया मेरे पकड़ो तुम पकड़ो छूट जाएगा उठा दो रुको तो टूट टूट जाएगा धूम पकड़ो यार चलो बढ़िया हल्का थोड़ी है जो यहाँ में उग रहेगा ना फट के निकल जाएगा